दोस्तों ये एक पार्सल है जो मैंने कुछ प्लांट्स ऑर्डर किए थे और वो मुझे अभी मिल गए हैं। इंडिया पोस्ट से आया है और मोस्टली आपने मेरे वीडियोस में देखा होगा, इन सेलर से मैंने बहुत ढेर सारे प्लांट्स मंगाए हैं और सेम वही सेलर यहाँ पर भी हैं, जॉन एफ रोजवेल्ट, मतलब JFR के नाम से ये फेसबुक पर फेमस है। और यहाँ से मैंने प्लांट्स मंगाए हैं, इनके पास ढेर सारी वेराइटीज़ हैं। जब भी मैं कोई रिव्यू वीडियो बनाता हूँ या कोई प्लांट का अनबॉक्सिंग वीडियो बनाता हूँ तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि वो प्रमोशनल वीडियो है, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको अभी तक कोई प्रमोशनल वीडियो मैंने अपलोड नहीं किया है। उनसे प्लांट्स लेकर या पेमेंट लेकर मैंने कोई वीडियो बनाया हो, ऐसा कुछ नहीं है। मैं जब प्लांट्स ख़रीदता हूँ तो उनका रिव्यू आपको देता हूँ, वो प्लांट्स कैसे थे, किस कंडीशन में मेरे पास आए हैं, कौन से प्लांट्स मैंने ख़रीदे हैं। और ये बात मुझे इस वीडियो में इसलिए बोलनी पड़ रही है क्योंकि बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि जो मैं इस तरह के वीडियो बनाता हूँ तो शायद प्रमोशन करता हूँ, उनसे प्लांट्स लेकर या उनसे पैसे लेकर मैं उनका नाम का या उनके ग्रुप का प्रमोशन करता हूँ। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अभी तक फ़िलहाल मैंने किसी का प्रमोशन नहीं किया है। फेसबुक पर मैंने देखा है बहुत सारे कंपटीटर हैं जो एक दूसरे से कम्पीट करते हैं, लेकिन कंपटीशन का मतलब मेरे ख्याल से ये होना चाहिए कि अगर आप एक दूसरे से कंपटीशन कर रहे हैं तो आप अपनी क्वालिटी, अपनी सेल उनसे ज़्यादा बढ़ाइए, ना कि दूसरे को नीचा गिराइए, नीचा उनको मतलब उनकी बुराई कीजिए, ऐसा कुछ कीजिए। मैं उसके ख़िलाफ़ हूँ और मैं बिल्कुल ऐसा ना करता हूँ, ना मैं इसमें कोई इंटरेस्ट रखता हूँ। तो अगर आप कम्पीट करते हैं किसी से तो आप अपनी क्वालिटी बढ़ाइए, अपनी सेल बढ़ाइए, दूसरे को नीचा दिखाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर जो भी जिनसे भी प्लांट्स लेता हूँ उनके वीडियोस बनाता हूँ और वही मैं आपको बताता हूँ। जो जैसा दिखता है वो आपके सामने दिखता है पार्सल ओपन होने के बाद। अच्छा लगे तो आप ले सकते हैं, बुरा लगे तो आप स्किप कर सकते हैं। तो ये पार्सल देखिए ओपन हो गया है। पार्सल ओपन करते करते मैं आपसे दूसरी बातें करता रहूँगा बीच बीच में। तो मेरे वीडियो बनाने का मकसद क्या रहता है, मैंने कुछ प्लांट्स खरीदे तो उनका मकसद ये रहता है कि वो प्लांट किस क्वालिटी में मेरे पास रिसीव हुए हैं, क्योंकि फेसबुक पर या ऑनलाइन बहुत सारे कस्टमर या बायर ऐसे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो प्लांट्स तो ख़रीदना चाहते हैं लेकिन वो ये डिसाइड नहीं कर पाते कि किस सेलर से वो प्लांट खरीदें, कौन सा सेलर बढ़िया है, कोई फ्रॉड तो नहीं है, उनका पैसा लेकर कहीं कोई प्लांट्स नहीं भेजेगा, ऐसा कुछ तो नहीं। इसलिए मैं प्लांट्स ऑर्डर करता हूँ, मेरे पास प्लांट्स आ जाते हैं, फिर मैं उसका रिव्यू वीडियो बनाता हूँ। इन वीडियो को देखकर आप ये डिसाइड कर सकते हैं कि प्लांट्स किस कंडीशन में आपके पास आए हैं, आपको लेना है या नहीं लेना है। और प्लांट्स कभी भी, मैं किसी भी सेलर का जिक्र करूं तो जब भी आप प्लांट लेना चाहें तो उसके लिए आपको फेसबुक पर जाना है या जिस ग्रुप की मैं बात करता हूं वहां पर जाना है, उनके जो प्रोफाइल है उसको चेक करना है, उनकी सेल पोस्ट चेक करनी है, उनके कमेंट चेक करने हैं। और कमेंट में अगर आपको लगता है कि पॉजिटिव रिस्पॉन्स आ रहा है तभी आप उन प्लांट्स को खरीदिए, अदरवाइज़ आप इसको स्किप कर सकते हैं। ठीक है, मेरा मकसद सिर्फ इतना है कि आप लोगों का इंट्रोडक्शन करा दूं मैं कुछ अच्छे सेलर से या कुछ ऐसे सेलर से जो फ्रॉड नहीं है, जेन्युइन है, ताकि आपको ख़रीदने में फ्यूचर में कोई दिक्कत ना आए। और मैं जो वीडियो बना रहा हूँ या जो प्लांट्स मैंने ख़रीदे हैं, आप वहाँ पर जाएंगे तो आपको दूसरे प्लांट्स मिलेंगे आप जो चाहते हैं। हाँ, बहुत सारे प्लांट्स का प्राइस कम ज़्यादा रहते हैं, तो ये ज़रूरी नहीं है कि ज़्यादा हाई प्राइस है तो भी आप ख़रीदें या कम प्राइस है तभी आप ख़रीदें। आपको आप प्रोडक्ट के हिसाब से प्राइस ठीक लगता है तो आप ले सकते हैं, अदरवाइज़ उसको स्किप कर सकते हैं। वीडियो बनाने का मकसद ये कतई नहीं होता कि आपने यहीं से प्लांट लेना है और ऐसा कोई कंपनसेशन नहीं होता, कंपलसरी ऐसा कुछ नहीं होता। तो इसलिए मैं वीडियोस आपको रिव्यू देता रहता हूँ। ये मैंने JFR से प्लांट्स मंगाए थे, नोवा तंजानिया के, और ये 10 प्लांट्स मैंने मंगाए थे और 10 प्लांट्स मेरे पास रिसीव हो गए। देखिए इसमें 5 प्लांट्स हैं आई थिंक, और 5 इसमें रिसीव हो जाएंगे। अभी दूसरे वाले पार्सल को भी मैं फटाफट खोल लेता हूँ और उसके बाद इसमें देखते हैं। और पार्सल ओपन होने के बाद फिर हम इसको रिपोर्ट करेंगे। ये प्लांट्स मेरे पास फ़िलहाल सेल के लिए है और थोड़ा सा पुराना वीडियो है जो आपके पास आ रहा है, लेकिन प्लांट्स इस तरह के मैं परचेज़ करता रहता हूं। और ये सभी प्लांट्स अभी मैंने कुछ दिन पहले सेल निकाली थी इनकी, उन सभी में मैंने दे दिया। ये प्लांट्स मैंने सेल कर दिए हैं। एक्चुअली क्या रहता है, यहाँ से जब आप प्लांट्स खरीदते हैं तो यहाँ पर आपको बल्क में प्लांट्स मिलते हैं, जैसे 5 का सेट हो गया, 10 का सेट हो गया, कभी कभी सिंगल प्लांट भी आपको मिलता है। तो सेल पोस्ट पर जैसे भी सेल रहती है उस हिसाब से प्लांट्स आपको ख़रीदने पड़ते हैं। मैं यहाँ पर अलग अलग प्लांट्स भी सेल कर देता हूँ। अगर किसी को चाहिए होता है सिंगल प्लांट तो वो यहाँ हमारे पास से ले सकता है। हम यूट्यूब पर अपना शॉर्ट वीडियोज़ अपलोड करते हैं जिसमें सेल पोस्ट रहती है, किसी को पसंद आता है तो वहाँ से वो ख़रीद सकते हैं। और बहुत सारे लोगों ने हमारे पास से प्लांट्स लिए हैं
और आपको अगर पसंद आए तो आप भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको वो सारे लिंक दे देता हूँ जहाँ से मैंने ख़रीदे हैं, जहाँ से मैंने सीड्स ख़रीदे हैं। आप चाहें तो वहाँ से सीड्स खरीद सकते हैं, वहाँ से प्लांट ले सकते हैं, वहाँ से अगर बहुत ज़्यादा प्लांट्स है नहीं ले सकते मेरे पास से ले सकते हैं। तो आपके पास बहुत ढेर सारे ऑप्शन रहते हैं, ये कोई ज़रूरी नहीं हो जाता कि आपने मेरे से ही ख़रीदने। ये देखिए दूसरा पार्सल ओपन हो गया है, 5 प्लांट और यहाँ पर मुझे मिल गए हैं। काफ़ी खूबसूरत प्लांट थे और इसलिए मैंने इनको ऑर्डर कर दिया। मल्टी ब्रांचिंग थे और आप यकीन करें मैंने ये प्लांट्स की जब सेल डाली है तो सेल डालने के विदिन 2 to 3 डेज़ सारे प्लांट सेल हो गए थे। और क्योंकि एक्चुअली मैंने इनकी सेल पोस्ट के लिए इनको प्लांट्स को नहीं निकाला था। एक्चुअली हुआ क्या था, हुआ ये था कि मैंने ये प्लांट्स लगाए और लगाने के बाद फिर वो पॉट थोड़े छोटे पड़ गए क्योंकि यहाँ ग्रोथ काफ़ी अच्छी थी, बारिश ज़्यादा हुई तो प्लांट्स की ग्रोथ काफ़ी अच्छी रही। और ऐसे में प्लांट्स जब पॉट छोटा पड़ गया तो मैंने फिर इन प्लांट्स को निकाला था इनको रिपॉट करने के लिए। तो मुझे लगा एक बार सेल पोस्ट डाल देते हैं, अगर कुछ प्लांट्स कोई लेना चाहेगा तो वो ले लेगा, बाकी को मैं रिपोर्ट कर दूंगा। तो मैंने सेल पोस्ट डाली, फिर इनकी डिमांड आने लगी, फिर लोग बार बार प्लांट्स को पूछने लगे, तो फिर मैंने सभी प्लांट्स सेल में दे दिए। 2 प्लांट्स मेरे पास अभी भी हैं जो मुझे काफ़ी पसंद थे, जिनको मैंने अपने पास रख लिया है और फ्लावरिंग उनमें आने वाली है। तो फ्लावरिंग आएगी तो उनका रिव्यू मैं आपको दूंगा। और ग्रोथ आप देखिएगा बहुत ज़बरदस्त ग्रोथ रही है बारिश के समय के बाद की। तो ये प्लांट्स हमारे पास आ गए हैं। अब इनको मैं अब इनको मैं 1-2 दिन के लिए रख दूंगा, इस तरह से थोड़ा इनको रिलैक्स हो जाएंगे, ये प्लांट्स रिलैक्स हो जाएंगे। कहीं कुछ डैमेज होगा तो वो भी रिकवर हो जाएगा। कोशिश करूंगा अगर कहीं पर कुछ है तो उनको फंगीसाइड लगा के, या फिर इनके जो रूट ट्रीटमेंट है वो रूट ट्रीटमेंट मुझे यहाँ पर करना होगा। रूट ट्रीट करने के बाद फिर मैं इनको रख दूँगा फंगीसाइड लगाकर उनको 1 से 2 दिन के लिए। उसके बाद फिर मैं इनको रिपोर्ट कर दूँगा और रिपोर्ट करने के बाद आपको जैसा मैंने बताया इनका रिज़ल्ट बहुत अच्छा था, इसलिए मैंने सभी प्लांट सेल कर दिए। 2 प्लांट्स मेरे पास हैं और कोशिश करूँगा उनका मैं लास्ट में एक छोटा सा वीडियो दे दूँ। तो ये आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत प्लांट हैं, मल्टी ब्रांचिंग है। और यहाँ पर ये देखिए 2 ब्रांचेस जिसमें निकली हैं, एक ये प्लांट मेरे पास है और एक और प्लांट मेरे पास है, वो एग्जैक्ट मुझे ध्यान नहीं है। अभी कुछ दिनों पहले मैंने अभी आपको शॉर्ट वीडियो में शायद आपने देखा होगा, मैंने ओबेसम मंगाए थे, महेश यादव जी से मंगाए थे। मैंने 2 ओबेसम मंगाए थे, दोनों ग्राफ्टेड थे। एक है वेरीगेटेड लीव्स वाला, वाइट कलर का फ्लावर आता है, और एक दूसरा हाइब्रिड ओबेसम है जिसमें बहुत खूबसूरत और येलो और रेड कलर का मिक्स में शेड में फ्लावर आता है, बहुत खूबसूरत है। तो वो भी अच्छे सेलर हैं। उनके प्लांट की रेंज भी 400, 500, 350, 550 प्लांट के साइज़ के हिसाब से रहती है। तो वहाँ से आप ग्राफ्टेड प्लांट ले सकते हैं, सस्ते प्लांट रहते हैं और बहुत खूबसूरत रहते हैं। फ्लावरिंग मैंने देखी है इस बार, जैसा उन्होंने पिक्चर देते हैं फ्लावर्स की ठीक वैसे ही उसमें फ्लावरिंग होती है। बहुत अच्छे सेलर हैं, वहाँ से भी ले सकते हैं। उनके पास एक कोको चिप्स एक बार आया था, मैंने लिया था, बहुत अच्छी क्वालिटी का था। आप चाहें तो फ्यूचर में कभी आता है वहाँ से ले सकते हैं। और इसी तरह से मैंने पॉट्स के बारे में कई वीडियो बनाए, तो वो भी आप चेक कर लीजिएगा, वहाँ से आप पॉट्स भी ले सकते हैं। जल्दी पॉट का एक और वीडियो आएगा तो वो भी आप चेक करके वहाँ से पॉट्स लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो फिलहाल ये था आज का वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।